तो गाइस देख सकते हैं आज हमारे पास एक गाड़ी आया जिसमें हम लोग लगा दिया है रिमोट कंट्रोल, जो रिमोट से कंट्रोल होगा। ठीक है, तो देखिए इसका जो स्विच है ये है लॉक अनलॉक करने वाला, और देखिए इसको प्रेस करने से स्टार्ट भी हो रहा है गाड़ी। ठीक है, तो देखिए स्टार्ट हो गया। तो हम लोग आपको दिखाते हैं इसको कैसे इंस्टॉल करते हैं। ठीक है, तो चलिए देखते हैं। तो सबसे पहले गाइस हम लोग चले जाते, ये मेन जो आपको दिखाते ये है आपका सबसे मेन कंट्रोलर, जो चाइना कंपनी का है JS। ठीक है, ये आपका कीमत ज़्यादा ही है। और दूसरा ये है जो आपका इंडिकेटर हॉर्न व सायरन बोलते हैं जिसको। ठीक है, हम लोग इसको कनेक्शन दिखाते, एक माइनस में माइनस लगा देंगे और रेड को रेड में लगा देंगे। ठीक है, दूसरा जो ये कनेक्शन है इसको लगाने से सबको मालूम होता। आपको दिखाते दूसरा का काम क्या है। इसका जो येलो वाला वायर है, इसको एक इंडिकेटर को दोनों साइड से पीछे से घुसा देंगे। ठीक है, और तीसरा जो एक वायर है इसको हम पहले इधर लगाया था लेकिन इधर काम नहीं चल रहा है, इसलिए मैं दूसरा दिमाग लगाया। और ये जो वाला वायर है इसको हम लोग लगाएंगे आपका पीछे का बैक स्विच का, मतलब ब्रेक स्विच में। ठीक है, आपको इसमें थोड़ा सा मैं दिमाग लगाया था। ये वाला वायर को लेके आके अपना किल स्विच है ना, पल्सर को जो किल स्विच होता है उसका इस किल स्विच में लगाया, क्योंकि इसमें ज़्यादा अच्छा हो रहा है कंट्रोल। इसमें देखिए आपको रेड और येलो वाला जो वायर है उसमें लगाना। ठीक है, लगा दिया हम। अब इसको आपको चला के दिखाते, आपको कंट्रोल मेरे अंदर से आपको सब कुछ मालूम हो गया। कंट्रोल देखिए तो स्टार्ट किया, स्टार्ट हो गया। अब दिखाते, ये लॉक कर दिया, बंद हो गया गाड़ी। फिर से स्टार्ट कर रहे, देखिए अनलॉक किया, डबल टैप करने से स्टार्ट हो गया। मालूम हो गया दोस्तों। ठीक है, हमारा कंप्लीट होगा। वीडियो अच्छा लगे तो सब जरूर लाइक एंड शेयर।